ठीक है ठीक है। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। अब भाई तिवारी जी जरा फाइल चेक करिए और ये फ़ोन जो है मैं चार्जिंग हो गया है ना, ठीक है। भाई बड़ा गर्मी है यार। अरे भाई तिवारी जी यार, हमको बात नहीं समझ में आ रही ना। भाई तिवारी जी, हमको जो एक बात समझ में नहीं आ रही। ये जो सलमान है, इसने अपने बचपन के दोस्त का कत्ल किया काहे? हम्म? भाई कत्ल किया तो किया, खुद सामने से आके अपना गुनाह कबूल करा, अपना हथियार पकड़ा दिया। अब मतलब वो चाकू जिससे उसने कत्ल करा था वो भी बरामद करवाया, है ना। लेकिन गौर करने की बात यह है तिवारी जी, उस चाकू पे एक भी फिंगरप्रिंट नहीं था, उंगली के निशान जो थे एक भी नहीं थे, है ना। सच लगता किसी ने दिया है मिटा, फिंगरप्रिंट जो है उसके सारे दिए हैं मिटा। भाई जिसने भी ये काम करा है, मतलब जिसने भी ये कत्ल करा है, बहुत सोच समझ के किया, बहुत सारे किस्म का इंसान है भाई, है ना गुरु। बहुत सारे किस्म का इंसान, बहुत तेज है, तो पता लगाना पड़ेगा। हाँ तिवारी, मौका बाजार चलना पड़ेगा, फिर तो पता चले ये पूरा जो है ये माजरा जो है ये है क्या, है ना। तो आइए चलते हैं, फिर पता लगाते हैं ये उसने साले ने कत्ल करा काहे के लिए। ठीक, आइए। हाँ तो आइए।